दोस्तों, कैसे हो आप? आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। दोस्तों, अमेज़ॉन से मैंने एक ये एम्पलीफायर का किट मंगवाया है, तो अभी मैं उसका अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाता हूँ कि कैसा है अंदर से। दोस्तों, पैकेजिंग में कोई ठिकाना नहीं है, बहुत चीप पैकेजिंग किया है। देखते हैं, 600 रुपये का वस्तु है, कैसा अंदर से पेपर डाले हुए हैं, ये डाला हुआ है। इतने पैसे लेते हैं फिर भी पता नहीं, तो इसको निकालते हैं बाहर। तो दोस्तों, ये किट है। सेलकॉन कंपनी का किट मैंने मंगवाया था, ये तो कोई दूसरी कंपनी का उन्होंने बेच दिया है, पता नहीं। अभी देखना पड़ेगा उसका डिफरेंस क्या है, वो देखना पड़ेगा। एनीवे दोस्तों, ये 250 TDA 250 का अंदर 4 IC डाला हुआ है। स्टेरियो बोर्ड है ये, और स्टेरियो बनाने के लिए मैंने उसको बाय किया है। तो अभी उसके अंदर वायरिंग आदि सब करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे TDA का जो IC आता है वो मुझे ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैंने TDA का मैंने ये IC का बोर्ड मंगवाया है। ऐसे तो मेरे पास 5.1 है, 6.1 है, लेकिन मुझे सिर्फ सेपरेट स्टीरियो बनाना था, इसलिए मैंने उसको ऑर्डर किया है। तो अभी उसको देखेंगे, उसका डिफरेंस चेक करेंगे, जो मंगवाया है वो है या नहीं। क्योंकि मुझे पता है कि जब तक मैंने देखा तो सेलरॉन का था, उसमें कहीं सेलरॉन लिखा हुआ है नहीं। तो मैंने उसको कनेक्ट कर दिया है, प्लग एंड प्ले है टोटली। ये स्पीकर का वायर के लिए दिया हुआ है यहाँ पर, ये दूसरा है, उसके बाजू में वो स्पीकर के वायर के लिए दिया है। वो तीसरा पिन है ये, जिसमें ऑडियो इनपुट के लिए दिया है। और ये 12012 का ट्रांसफार्मर लगाने के लिए दिया है। मैंने 12012 3 एम्पियर का ट्रांसफार्मर उसमें लगाया है, और उसमें ये 2 4700 mAh 25 वोल्ट के 2 कैपेसिटर लगाए हुए हैं, और चारों के चार सारे 250 के TDA कंपनी नहीं, कोई और कंपनी है, उसके ट्रांजिस्टर लगाए हुए हैं, और सारे वायर साथ में आते हैं। अच्छी बात है, जो एडवर्टाइज में दिखाया है उससे, उसमें जो बोर्ड सेलकॉन का दिखाया है उससे तो ये काफ़ी अच्छा है। पावर के वायर भी बढ़िया यूज़ किए हुए हैं, और मैंने उसको आधे घंटे तक तो चलाया। थोड़ा थोड़ा गर्म होता है, लेकिन अगर ज़्यादा पावर में उसको चलाना है तो ज़रूरी है उसके पीछे एक 12 वोल्ट का DC फैन लगा दे, तो बहुत अच्छा चलेगा, कोई गर्म होने का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और ये बताते हैं 120 वाट उसका आउटपुट है, एक चैनल का 120 वाट आउटपुट है। क्योंकि ये 250 वाला 250 की जो IC है वो करीबन 35-50 वाट तक तो देती है, तो उन्होंने बताया वो ठीक ही होगा। और तो कुछ उसमें ज़्यादा है नहीं। और ये भी दिया हुआ है उसके अंदर, जिसमें आप जो ब्लूटूथ का जो आता है उसमें 5 वोल्ट का कनेक्शन आउटपुट आप निकाल सकते हैं। 7805 का IC भी उसमें लगाया हुआ है। तो दोस्तों, टोटली प्लग एंड प्ले डिवाइस है, तो उसका मैं थोड़ा साउंड टेस्ट करके आपको सुना देता हूँ। आवाज़ तो मैंने थोड़ा चलाया, आवाज़ तो बहुत अच्छा है, टोटली नेचुरल आवाज़ है। कोई एम्पलीफायर या उसके अंदर कोई उसके अंदर कोई बास ट्रबल का किट मैंने अभी लगाया नहीं है। जब लगाएंगे तब दूसरी बात है। अभी तो मैंने टोटली जो नेचुरल साउंड आता है उससे ही सुना है।
तो दोस्तों मैं ये MCM कंपनी के 4 ohms 70 वाट मैक्सिमम 70 वाट RMS 140 वाट मैक्सिमम आउटपुट वाले 2 स्पीकर हैं। ऊपर और ट्विटर उसमें लगाए हैं और उसके अंदर मैंने क्रॉस ओवर भी लगाया हुआ है डॉजी साउंड कंपनी का। तो उसके अंदर मैं उसको चला के आपको सुनाऊंगा कि कैसा साउंड आता है। और दोस्तों उसमें कोई बास ट्रबल मैंने लगाया हुआ नहीं है, डायरेक्ट जो सेल फोन से साउंड आता है वही साउंड उसमें आएगा। दोस्तों यही साउंड टेस्ट था मेरी तरफ से। तो ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं है खरीदने में। अगर कोई स्टेरियो एम्पलीफायर बनाना चाहते हैं छोटा सा घर में सुनने के लिए, ज़्यादा साउंड वाला नहीं लेकिन क्लियर साउंड वाला, तो ये एक अच्छी चॉइस है। 600 रुपये के अंदर ये अच्छी चॉइस है। अच्छी कंपनी का कोई बास ट्रबल का बोर्ड आज इसमें लगा देते हैं तो एक अच्छा एम्पलीफायर बन जाएगा। और ऐसे भी TDA 250 वाला जो IC आता है वो बहुत काफ़ी अच्छा IC आता है, इसलिए मुझे तो उसका साउंड बहुत अच्छा पसंद आया। तो अभी ये वीडियो यहाँ समाप्त करता हूँ। वीडियो कैसा लगा वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और मैंने अभी उसको 12-0-12 3 एम्पियर के ट्रांसफार्मर पर लगाया। आप वो बताते हैं 5 एम्पियर तक का ट्रांसफार्मर उसमें लगा देते हैं, लेकिन दोस्तों उसके पीछे उसके पीछे एक फैन लगा देते हैं तो अच्छी बात है, कोई प्रॉब्लम नहीं है हीट होने का। अभी इतना गर्म नहीं हुआ। तो दोस्तों बस यही वीडियो था। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।